अगर मेरी तरह आपके भी फोन के स्पीकर में आवाज कम हो गया है और आप रिपेयरिंग करने जा रहे हो तो रुक जाओ, क्योंकि हर कंपनी अपने फोन में एक सीक्रेट सेटिंग देता है जिससे फोन के आवाज को 500 गुना बढ़ा सकते हो। केवल एक सेटिंग बताऊं, जानना चाहते हो? इसके लिए सबसे पहले गूगल क्रोम को ओपन करे और गूगल पर सर्च करे। वाईटेक स्पेलिंग लिख दिया हूं, ध्यान से देखे। फिर वाईटेक का जो पहला वेबसाइट आए उसको ओपन करे और ऊपर सर्च बार में सर्च करे वॉल्यूम बूस्टर। फिर इस पोस्ट पर क्लिक करके नीचे जाए, इंस्टॉल बटन है, इस पर क्लिक करके ऐप को ओपन करे। फिर इसको ऑन करके जितना आवाज बढ़ाना है यहां से बढ़ा सकते हो। 500 गुना तक इतना आवाज बढ़ जाएगा। आपके कानों पर यकीन नहीं होगा तो एक बार आप भी ट्राई करें।